यार पता नहीं वो कहाँ होगा इस बारिश के मौसम में। लेकिन एक सेकंड, ये किसका पैर निकला हुआ है? साले यहाँ पे सो रहा है। तेरी तो साले, उठ अभी जल्दी के जल्दी। अबे यार यहाँ से तो भागना ही पड़ेगा अब किसी तरह। अब मैं भी देखती हूँ तू कैसे भागता है यहाँ से। यहीं पे तेरा आज से घर है, ठीक है? अब चैन की सांस ले पाऊंगी। लेकिन एक सेकंड, ये कैसी आवाज आई? अबे यार ये तो फिर से भाग गया ताला तोड़ के। पार्ट 2 के लिए अपने दोस्त का नाम कमेंट बॉक्स में बताओ।